बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप कैसे हैं फ्रेंड्स? उम्मीद करता हूं आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद नोमान और मैं आप सब दोस्तों को अपनी यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूं। मेरा यूट्यूब चैनल माई हेल्थ माई वर्ल्ड। जिस तरह आप जानते हैं कि हमने मेडिसिन के हवाले से बात शुरू की है और अब तक हमने काफ़ी लेक्चर्स लिए मेडिसिन के हवाले से, और हम कोशिश करते हैं कि आपको मेडिसिन के हवाले से इंफॉर्मेशन दें। आज हम जिस टैबलेट्स के हवाले से बात करेंगे वो है पेनाडोल टैबलेट्स। पेनाडोल टैबलेट्स एक बहुत ही आम इस्तेमाल होने वाली दवाई जो कि हर घर में मौजूद होती है और इस्तेमाल होती है मुख्तलिफ वजूहात की वजह से। आज हम इसके यूजेस, बेनिफिट्स और साइड इफेक्ट्स के हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा हम प्रिकॉशंस के हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले हम फार्मूले के हवाले से बात करेंगे। इसका फार्मूला है पैरासिटामोल, और जो कंपनी इसको बनाती है इसका नाम है GSK, जो कि एक बेस्ट और अच्छी कंपनी है। अब हम यूजेस के हवाले से बात करते हैं कि इसके यूजेस कौन कौन से हैं। ये मेडिसिन, ये दवाई आमतौर पर दर्द और बुखार में इस्तेमाल होती है। इसके अलावा ये बुखार, जिस तरह मैंने आपको बता दिया, सर दर्द, खांसी, जुकाम और नज़ला, इन बीमारियों में ये टैबलेट्स इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा ये बैकबोन यानी कमर की दर्द के लिए इस्तेमाल होती है। और इसके अलावा मैं आपको बताता चलूं कि ये दांत के दर्द या मस्कुलर पेन में भी इस्तेमाल होती है। और इसके अलावा ये जॉइंट्स यानी जोड़ों के दर्द में इस्तेमाल होते हैं। ये बहुत ही कॉमन मेडिसिन है जो कि हर घर में मौजूद होती है और इस्तेमाल होती है। हम इस पे बात करेंगे कि ये दवाई, ये मेडिसिन हमने कब इस्तेमाल करनी है। बड़ों के लिए 1 से 2 टैबलेट्स हर 4 या 6 घंटे के बाद लेने होते हैं। बच्चों के लिए लिक्विड होती है, सिरप होती है। अब मैं आपको बताता चलूं कि 24 घंटों में आपने सिर्फ ज़रूरत के वक्त आपने सिर्फ 8 टैबलेट्स लेने होते हैं। इससे बिल्कुल तजावज़, इससे ज़्यादा तजावज़ ना करें। 6 माह से कम बच्चे, उसके लिए आपने डॉक्टर से रुजू करना है। अब हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स के हवाले से। इसके साइड इफ़ेक्ट्स तो आमतौर पर नहीं होते, लेकिन फिर भी होते हैं। भूख का मसला हो सकता है, मतली हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा वेट जो है ना वो लॉस हो सकती है, ब्रीथिंग का मसला हो सकता है, सांस लेने में रुकावट हो सकती है, मतली हो सकती है। अब हम बात करते हैं प्रिकॉशंस के हवाले से कि कौन से लोग इसको इस्तेमाल करते वक्त एहतियात से काम लेना चाहिए। सबसे पहले, अगर आपको लीवर या किडनी का मसला हो तो आपने डॉक्टर से है, और वो औरतें जो कि प्रेग्नेंट हो वो भी डॉक्टर की तजवीज़ के मुताबिक। इसके अलावा अगर सीवियर इन्फेक्शन हो तो इस हालत में भी आपने डॉक्टर से रुजू करना है। और ये थे पेनाडोल टैबलेट्स के इस्तेमालात, इसके फ़ायदे और साइड इफ़ेक्ट्स।
تو جس طرح آپ جانتے ہیں کہ ہم نے یہ سیریز شروع کی ہے اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو تمام میڈیسن کے یوزز، بینیفٹس اور سائیڈ افیکٹس کے حوالے سے بتائیں، لیکن ان ویڈیوز کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ آپ نے فوراً اس پہ عمل کرنا ہے۔ میں ہر ویڈیو میں یہ بار بار بتاتا ہوں آپ کو کہ آپ نے جتنی بھی میڈیسن استعمال کرنے ہیں تو وہ ڈاکٹر کی پرسکرپشن کے مطابق استعمال کریں، ورنہ آپ نے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنا ہے۔ ہم نے صرف اور صرف آپ کو انفارمیشن دینے ہیں، معلومات دینی ہے، ہمارا صرف یہی فریضہ ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ کام کرتے رہیں گے، سر انجام کرتے رہیں گے، اور کوشش کریں گے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اس میڈیسن کے حوالے سے بتائیں۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ کل ہم زمزم کے پانی اور اس کے بعد دودھ کے فوائد، پھر سیب کے حوالے سے انشاءاللہ فروٹس ویجیٹیبلز کے حوالے سے بھی آپ کو انفارمیٹیو ویڈیوز انشاءاللہ دکھائیں گے اور بتائیں گے۔ تو یہ ویڈیوز اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کیا کریں، اور تاکہ وہ بھی ان ویڈیوز سے مستفید ہو سکیں۔ آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔